दोस्तों अचानक ही बैठा हुआ कुत्ता दौड़ने क्यों लग जाता है, ये जानकर तो आप भी चौंक जाएंगे। दरअसल दोस्तों यहाँ पर एक छोटा सा बच्चा बैठा होता है जिसे एक चोर किडनैप करके अपने साथ ले जाता है, जिसे ये कुत्ता देख लेता है और उसके पीछे दौड़ने लग जाता है। पर दोस्तों ये चोर इस कुत्ते को चकमा देकर इस बच्चे को जंगल में एक पेड़ के बांध देता है। पर दोस्तों ये जाबाज कुत्ता इस बच्चे को सूंघ कर वहाँ आ जाता है और कुछ ऐसा कर देता है जिसे देखने के बाद आप भी चौंक जाएंगे। और दोस्तों इसे देखने से पहले अगर आप भी एक भले इंसान है तो इस वीडियो को एक लाइक जरूर से कर देना। दोस्तों ये कुत्ता वहाँ आता है और इस बंधे हुए इस बच्चे को छुड़ा लेता है और वहाँ से भाग जाता है।